दोस्तों आज हम बात करेंगे सूखी खांसी मतलब ड्राई कफ के बारे में। सारा कुछ जानेंगे कि उसका कारण क्या है, उसके लक्षण क्या है, क्यों आती है, कोई ऐसी पिल आती है क्या जो उसमें दिया जाता है, कौन सी एंटीबायोटिक्स दी जाती है और कौन सा सिरप चलता है, या क्या कंपोजिशन होना चाहिए सिरप और एंटीबायोटिक का, और साथ में कौन सा उसमें हम एंटी हिस्टामिनिक या एलर्जी को कम करने के लिए टेबलेट देते हैं। ये सारा कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो फ्रेंड बने रहिए इस वीडियो में। सो गाइस स्टार्ट करते हैं कि क्या होता है सूखी खांसी। सबसे पहले जानते हैं सूखी खांसी होता है क्या। सूखी खांसी में क्या होता है, आपके गले में एलर्जी होती है और आपको बार बार खांसी आती है, वो कई नंबर ऑफ टाइम आपको खांसी आती है और वो कम नहीं होती है। और सबसे इस खास बात क्या है कि इस खांसी में कभी भी बलगम आपके मुँह से नहीं आता है। तो सच में होता क्या है कि जब आपको खांसी आती है तो कभी कभी क्या होता है कि आप कहते हैं कि सोते वक्त बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है। दोस्तों सोते वक्त खांसी इसलिए ज़्यादा आती है क्योंकि जब आप सोते हैं तो आपकी जो नेज़ल म्यूकोसा होती है वहाँ से म्यूकस का सिक्रेशन होता है जो कि आपके जो थ्रोट होता है उसमें जाके धीरे धीरे टपकता है और इसकी वजह से उसमें एलर्जी होती है। एलर्जी की वजह से आपको रात को ज़्यादा खांसी आती है। दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं इसके कारण क्या है। इसके कारण में होता है कि जैसे जर्म हो गया हो, बैक्टीरिया जर्म या बैक्टीरिया या फिर वायरल फ्लू के कारण आपको खांसी हो सकती है। साथ में अगर कोई एलर्जन है या किसी चीज़ से आपको एलर्जी है, जैसे कि ठंड से, किसी चीज़ की खुशबू से, या फिर किसी भी चीज़ से अगर आपको एलर्जी है जैसे धूल मिट्टी किसी भी चीज़ से, तो आपको खांसी हो सकती है। साथ में अगर आपको अस्थमा की शिकायत हो, आप स्मोकिंग करते हो, इस टाइप का या ब्रोंकाइटिस हो, तो आपको सूखी खांसी हो सकती है। कभी कभी वूपिंग कफ का मतलब हो जाता है कि आपको काली खांसी है, या फिर आपको बार्किंग कफ मतलब कुकुर खांसी है या कुत्ता खांसी है, इसमें भी आपको कभी कभी खांसी ज़्यादा आती है। तो दोस्तों अब जान लेते हैं कि क्या है, इसका इलाज क्या है। दोस्तों कई लोग पूछते हैं कि डॉक्टर्स क्या कोई ऐसी पिल्स आती है जो इसमें दिया जाता है खांसी को कम करने के लिए। तो फ्रेंड ज़रूर आती है, बेंजोनेटेड पिल्स आती है। दोस्तों बेंजोनेटेड पिल्स का काम क्या होता है, वो आपके इरिटेशन को भी कम करती है, साथ में आपकी सूखी खांसी के सारे सिम्टम को लगभग कम करती है, जिससे आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों आप बात करते हैं कौन सा एंटीबायोटिक्स इसमें यूज होता है। तो इसमें जो एंटीबायोटिक्स यूज होती है मेनली आप नॉर्मल अगर खांसी है, शुरू में स्टार्टिंग है अभी तो जस्ट खांसी आना स्टार्ट हुआ या मौसम के चेंज की वजह से खांसी हुई है, मतलब अभी आपको 1-2 दिन हुआ है खांसी स्टार्ट हुई, तो इसमें आप एमॉक्सिसिलिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। एमॉक्सिसिलिन या क्लोक्सासिलिन का कॉम्बिनेशन दे सकते हैं, या प्लेन एमॉक्सिसिलिन दे सकते हैं 250 या 500 डिपेंडिंग ऑन मतलब आपका डॉक्टर क्या कहता है। आप दे सकते हैं एजिथ्रोमाइसिन दे सकते हैं, और सिफेलोस्पोरिन ग्रुप का भी एंटीबायोटिक आप चला सकते हैं नॉर्मल अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो। नॉर्मल मतलब 1-2 दिन से खांसी आ रही है। अगर नहीं ट्रीट होता है तो आपको एजिथ्रोमाइसिन चलाना होगा। एजिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक ओडी चला देंगे आप 500 mg अगर एडल्ट हैं तो, और अगर कम उम्र के बच्चे हैं तो उनको 250 mg चला देंगे, तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। कौन सा सिरप चलता है या सिरप का कम्बिनेशन क्या होता है। तो दोस्तों इसमें जनरली डेक्स्ट्रोमेथर्सोन कंटेनिंग सिरप होता है, जैसे कि बेनाडिल डीआर होता है, और बेनाडिल डीआर होता है, वेंटोरेंस डीएक्स होता है, मतलब वो सिरप जिसके लास्ट में डीएक्स लिखा हो या डी लिखा हो, जैसे कि कफनिल डी, तो वो ड्राई कफ का सिरप होता है, मतलब उसे ड्राई कफ में ही दिया जाता है। दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथर्सोन क्या करता है कि आपके जो एलर्जिक रिएक्शन होती है, जो एलर्जी होती है, जो खराश आपके गले में होती है, उसको कम करता है। और उसमें फेनाइलेफ्रिन भी मिला होता है। डेक्स्ट्रोमेथर्सोन, फेनाइलेफ्रिन और क्लोफेनामाइल मैलिएट, ये तीनों सूखी खांसी के सिरप में पाया जाता है। तो फेनाइलेफ्रिन क्या करता है, नेज़ल कंजेशन जो हो जाता है, जैसे नाक जाम हो गई आपका, या फिर गले में जो म्यूकस थोड़ा थोड़ा सीक्रेट होता है उसको कम कर देता है, कंजेशन को कम कर देता है, सांस लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और एलर्जी भी कम हो जाएगा। और तो लास्ट इंग्रेडिएंट की बात करें तो क्लोफेनामाइल मैलिएट उसमें मिला रहता है, जो एंटी हिस्टामिनिक होता है। उसका काम होता है कि वो एलर्जी को कम करे, मतलब गले में जो आपको एलर्जी हो रही है या हिस्टामिन का जो एक्शन है, मतलब जो बॉडी का इम्यून सिस्टम करता है सिम्टम दिखाने के लिए, उसको ओवरकम करता है, जिसके वजह से आपको खांसी कम आती है।
और लास्ट में बात करते हैं कि क्या होता है, घरेलू क्या उपाय कर सकते हैं। तो घरेलू उपाय की बात करें दोस्तों, आप अदरक लौंग को तवे पे भूनकर उसको शहद के साथ अगर चाटेंगे या गुड़ के साथ उसको चाटेंगे या मुंह में लिए रहेंगे, धीरे धीरे दबा के रस निकलता रहे, उसको जो चाटेंगे तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपकी खांसी 100% कम हो जाएगी। और उसके बाद आपको नमक पानी में नमक डाल के उसको उबाल लें, उससे गरारा करेंगे और सुबह शाम गरारा करेंगे और उसे भाप लेंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और तीसरे घरेलू उपाय की बात करें तो आप हल्दी का काढ़ा बना के यूज कर सकते हैं। उसमें अदरक डाल दें और थोड़ा घी गाय के देसी घी से उसे फ्राई कर लें और अदरक डाल दें और दूध के साथ उसको अगर पिएंगे तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल भी होती है, एंटी इन्फ्लेमेटरी भी होती है हल्दी। सो फ्रेंड, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपकी कोई क्वेरी है या कोई चीज़ अच्छी लगी हो या बुरी लगी हो तो आप सजेशन के लिए कमेंट करिए। ओके बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।